ભદરવાહિની નર્મદા પરિક્રમા રાત્રે બંધ કરાતા યાત્રીઓએ હોબાળો મચાવ્યો હતો સરદાર સરોવર ડેમમાંથી નર્મદા નદીમાં ત્રીસ હજાર ક્યુસેક પાણી છોડવાના નિર્ણયના પગલે સોમવારની ઉત્તર વાહિની નર્મદા પરિક્રમા બંધ કરવાની જાહેરાત તંત્ર દ્વારા કરાઈ હતી તંત્ર દ્વારા અચાનક જાહેરાત કરાતા પરિક્રમાવાસીએ હોબાળો મચાવતા પોલીસ અને પરિક્રમાવાસીઓ આમને સામને આવી ગયા હતા ઉત્તરવાહિની નર્મદા પરિક્રમાનો પ્રારંભ આઠમી એપ્રિલથી થયો છે આ પરિક્રમા રોજના હજારો પદયાત્રીઓ ભાગ લઈ રહ્યા છે એક મહિના સુધી આ યાત્રા ચાલનાર છે તે દરમિયાન સરદાર સરોવર નિગમ દ્વારા રિવરબેટ પાવર હાઉસના સંચાલન માટે નર્મદા ડેમમાંથી પાણી છોડવાનું નિયત કરવામાં આવ્યું હતું નર્મદા કાંઠા વિસ્તારના રેસોને સાવધાન કરવાની તાકીદ કરવામાં આવી હતી નર્મદાનું ચળતર વધવાની સંભાવના હતી આથી પરિક્રમાવાસીઓની સુરક્ષાને ધ્યાનમાં રાખીને द्वारा परिक्रमा आवी हती। परिक्रमा परिक्रमा दूर दूर थी अभी जो हमारे पास लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है उसके हिसाब से जो रिवर बेड पावर प्लांट प्रोजेक्ट है उसको स्टार्ट किया जा रहा है बिजली प्रोडक्शन की वजह से जिस वजह से डैम से कुछ पानी छोड़ा जा रहा है जिसकी वजह से संभावना है कि रिवर में पानी का लेवल थोड़ा बहुत बढ़ेगा जिसकी वजह से यह यात्रा आज के लिए स्थगित की गई है जब तक कि हमें आगे से और जानकारी नहीं मिलती है तब तक ये यात्रा स्थगित है इस यात्रियों की सुरक्षा को नजर में रखते हुए इस वजह से यह फैसला लिया गया है जिसकी वजह से हम कुछ रूट से एंट्री बंद करने का विचार कर रहे हैं जिसके अंदर है रून चौकड़ी समारिया चौकड़ी और बावड़ी चौकड़ी इन तीनों से हम जो परिक्रमा के रूट पे आने का रास्ता है उन तीनों पे आ, एंट्री स्थगित है आज के लिए जब तक कि कोई फर्दर इंस्ट्रक्शंस नहीं आती सर कितना पानी छोड़ने वाले और क्या क्या अभी जो व्यवस्था है उसमें क्या दिक्कतें आने वाली है इसलिए बंद कर रहे हैं अभी एट प्रेजेंट अट्ठाईस क्यूसेक पानी छोड़ने का हमें ऊपर से ऑर्डर आया है जिसके बारे में हमें जानकारी है जिसकी वजह से पानी का लेवल कुछ स्तर तक बढ़ सकता है जिसके अंदर जो अभी हमने आर्टिफिशियल ब्रिज बनाया है नदी के ऊपर उसके ऊपर हम आज उसका प्रभाव नापने के लिए क्या असर पड़ता है उस वजह से हमने एहतियात बरतते हुए अभी ये स्थगित करने के इस यात्रा को नियंत्रण में लाने के लिए हमने ये स्टेप लिया है सर क्या कहेंगे क्या मैसेज देना चाहेंगे हमारा सिर्फ इतना ही मैसेज है कि आप फर्दर इंस्ट्रक्शंस का वेट करिए और जैसे ही हमारे पास कोई नेक्स्ट लेवल की सूचना आती है हम आपको इतलाह करेंगे और आप पुलिस के साथ और बाकी एडमिनिस्ट्रेशन के साथ जितना सहकार हो सकता है उतना दीजिए और सर अभी जो परिक्रमावासी आए हुए हैं यहाँ पे उनके लिए क्या मैसेज है? जो परिक्रमावासी आए हुए हैं हम यही चाहेंगे कि आप हमारे साथ जितना सहकार कर सकते हैं उतना कीजिए हम भी आपके लिए अल्टरनेट अरेंजमेंट कराने की पूरी व्यवस्था करेंगे हम चाहेंगे कि आपको मिनिमम जितनी कम से कम हो सकती है उतनी असुविधा का सामना करना पड़े સમાચારોના સતત અપડેટ મેળવવા માટે લોકમત ન્યૂઝને યુ ટ્યુબ ઉપર સબસ્ક્રાઇબ કરો બેલ આઇકોન દબાવો અને અમારી સાથે જોડાયેલ રહો ફેસબુક ઇન્સ્ટાગ્રામ અને ટ્વિટર ઉપર